क्या आप जानते हो कि आपकी खांसी असल में आपकी जिंदगी बचा रही होती है? हाँ, खांसी कोई बीमारी नहीं बल्कि आपकी बॉडी का सेफ्टी अलार्म है। जब धूल, धुआं या कीटाणु हमारी सांस की नली को ब्लॉक करते हैं, तो शरीर तुरंत खांसी भेजता है ताकि रास्ता साफ हो जाए। सोचो, अगर खांसी न होती तो सिर्फ थोड़ी सी धूल भी आपकी सांस रोक सकती थी। तो अगली बार जब खांसी आए, उसे बीमारी मत समझो, ये आपकी सुपर पावर है। और ऐसी ही दिमाग हिला देने वाली बातें जाननी हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वरना अगली बार खांसी तुम्हें याद दिलाएगी।